आप अपने बारे में बताइए, आपका नाम क्या है, आप यहाँ पे कितने समय पहले आए थे, क्या प्रॉब्लम थी आपको और कैसे यहाँ का पता चला आपको? मेरा नाम कैलाश कुमार है। मैं अपने कान की आवाज़ से ना दाहिने कान की आवाज़ से बहुत ज़्यादा अपसेट था। इतना ज़्यादा अपसेट था कि मैं मतलब कई बार ये सोचता था कि ज़िंदगी बेकार हो चुकी है। ये मतलब ख़त्म, मैं कैसे जीऊँगा इतनी लंबी ज़िंदगी। तो मैंने ना परेशानी में ना जस्ट डायल में एक बारी फ़ोन मिलाया। जस्ट डायल से मैंने पता किया तो वहाँ से मुझे पता चला कि टिनाइटिस का एक क्लिनिक है इधर प्रीत विहार साइड में। उनसे एड्रेस लिया तो फिर मैं यहाँ पर आया और यहाँ आके मैडम आपसे मिला मैं। मुझे मिलके बड़ी खुशी हुई। आपने जिस हिसाब से मुझे अटेंड किया और जिस हिसाब से मेरे को इलाज दिया, ट्रीटमेंट दिया, उससे मेरे को बहुत रिलीफ मिला है और अब मेरे को पूरा विश्वास है कि मैं 100% ठीक हो जाऊँगा। इसमें मुझे कोई दो राय लगती नहीं है। और मैडम इससे आपकी जितनी जेनरसिटी है ना, उसकी जितनी तारीफ़ की जाए उतनी ही कम है। थैंक यू सर। अच्छा, आप मुझे ये बताइए, जो ये टिनाइटस वर्ड है, जब तक आपको कान में ये आवाज़ शोर सुनाई नहीं देता था तब तक आपको पता था ऐसी कोई बीमारी भी होती नहीं, है? नहीं पता था। अच्छा, नहीं पता। इससे पहले कभी नहीं पता था। इससे आपने पहले इसके लिए कोई दवाइयाँ खाई? इसके लिए मैंने बहुत सारी दवाइयाँ खाई। इतनी दवाइयाँ खाई कि मेरा जो शरीर जो है ना, वो मतलब एक तरह से गड़बड़ हो गया। मतलब कोई ना कोई प्रॉब्लम हो गई उससे, मतलब बड़ी गड़बड़, बहुत ज़्यादा दवाइयाँ खा ली मैंने। कितने सालों से आपको ये है? मेरे को 2014 में अप्रैल में हुआ था ये। अचानक से हो गया? अचानक से हो गया। जब मैं सुबह उठा तो मेरे कान से बहुत तेज़ आवाज़ आ रही थी। तो मैंने सोचा ईएनटी के पास इलाज होगा। तो मैं ईएनटी डॉक्टर के पास गया तो उसने बताया कि इसका कोई इलाज नहीं है। मैंने गंगाराम हॉस्पिटल में डॉक्टर देवेंद्र राय को दिखाया तो डॉक्टर देवेंद्र राय भी यही कहने लगे कि इसका कोई इलाज नहीं है। तो बड़े बड़े डॉक्टरों को कोई कहता है जी एशिया के बड़े डॉक्टर हैं, एक डॉक्टर का नाम भूल गया, 40s में बैठते हैं और जो कमेंटेटर थे कभी, उनका नाम भूल गया मैं, उनको भी दिखाने गया। उन्होंने भी यही कहा कि भी मतलब जो हो गया सो हो गया, जो आवाज़ तुम्हें आ रही है अब उससे वो तो आएगी आएगी, आगे के लिए तुम कुछ दवाइयाँ खा के कोशिश कर सकते हो कि वो आगे ना बढ़े। मैं उनकी बात से संतुष्ट नहीं हुआ। मैंने वो दवाई फिर नहीं खाई। और कोई कहे जी जिनको वो ले लो, जिनको बिलोवा। जिनको बिलोवा ले लो, लेकिन किसी से कुछ भी फर्क नहीं पड़ा। तो आपको फिर भी आप हताश हो गए थे या आपको मैं एक बहुत होप थी हाँ कि कुछ तो होगा ट्रीटमेंट? मैं बहुत हताश हो गया था। मुझे लगा कि अब जो है कोई इलाज नहीं है, मतलब ज़िंदगी में जो है ना बेकार हो गई है। और लेकिन जब मैं यहाँ पे आया तो मेरी आशा की किरण लगी मुझे। मैंने गोयल साहब से मैंने फ़ोन पे बात की, उन्होंने मुझे पूरी तसल्ली दी कि भी आप ठीक हो जाओगे। और जब मैं सोनिया मैडम से मिला तो मेरा और भी दिल खुश हो गया। तो मुझे लगा कि ये इतनी जेनरस हैं, इतनी इनकी जितनी तारीफ़ की जाए अरे उतनी सर, ये मेरे तो शब्द आपका नहीं। बड़प्पन है। नहीं। अब बस क्योंकि हमारे लिए तो सभी लोग बराबर हैं। आप लोगों को जो तकलीफ होती है ये आवाज़ों की, ये मैं बहुत अच्छे से समझ सकती हूँ। अब आप मुझे थोड़ा सा बताइए, आपको कैसी आवाज़ आती थी? मेरे को ना कभी जैसे पानी का झरना चल रहा है, कभी वैसी आवाज़ आ जाती थी, कभी इतनी डिस्टर्बिंग आवाज़ आ जाती थी कि उसे बर्दाश्त करना भी मेरे बस की नहीं होता। मैं बर्दाश्त नहीं कर पाता। तो शुरू में जब आप आए और मशीन लगाई आपने, तो आपको एक उम्मीद की किरण उम्मीद की लगी, किरण लगी और मेरे को थोड़ा तो आराम लगने लगा। आराम लगने लगा। मेरे को जो है मेरे मन में शांति सी आने लगी कि हाँ कोई इलाज है। अब मेरा जो है कान की प्रॉब्लम मेरी ठीक हो जाएगी। अब आपको यहाँ आते हुए आपको ये मशीन से जो ट्रीटमेंट ले रहे हैं, कितना टाइम हो गया? 3 महीने हो गए? 3 महीने हो गए मेरे को। हाँ 3 महीने हो गए हैं। 3 महीने में आपको कितने % लगता है कि आपकी आवाज़ में बहुत इम्प्रूवमेंट है और आपको क्या क्या चेंज लगता है अपनी लाइफ स्टाइल में? मेरे को नॉर्मल मेरी लाइफस्टाइल जो है होने लग गई है। थोड़ा सा घूमने को मन करता है, पहले मैं बिल्कुल घूमने का मन नहीं करता था। और करीब करीब मैं ये कह सकता हूँ कि 70% तो मेरे को रिलीफ ऑलमोस्ट मिल गया है। आप अभी मुझे कुछ बता रहे थे कि आप सत्संग में गए थे। सत्संग में गया इस बारी, जब इस लास्ट संडे को, अभी पिछले संडे को, आज तो ट्यूसडे है ना, तो अभी संडे को जब मैं राधा स्वामी के सत्संग में गया तो मेरा महसूस किया कि मेरे दाहिने कान से आवाज़ ही नहीं आ रही। तो मैं बड़ा खुश हुआ। मैंने कहा ये तो बड़ी अच्छी बात है कहाँ आवाज़ ही नहीं आ रही। बड़ा अच्छा लगा मेरे को महसूस तो करके। ऐसा पहली बार हुआ कि ऐसा पहली बार। तीसरे मंथ में कि
अब आवाज नहीं आ रही आवाज़ है, नहीं आ रही, ऐसा पहली बार हुआ। ध्यान देने पे भी नहीं सुनाई दे ध्यान रही। देने पे भी सुनाई। सर अगर किसी को तकलीफ होती है आपके यहाँ तो आप चाहोगे कि उसे ये ट्रीटमेंट लेना चाहिए या दवाइयाँ, डायरेक्ट दवाइयाँ खाते रहना नहीं, चाहिए? उसको यही ट्रीटमेंट लेना चाहिए। और मेरे एक मित्र हैं, उन्होंने मेरे से फ़ोन करके पूछा, उन्होंने मेरे से रिक्वेस्ट करी कि कृपा करके आप मेरे साथ चलना। मैंने उनसे ओके कर दिया, क्योंकि मेरे वो अच्छे मित्र हैं। मैं आपके साथ चलूँगा और आपका ठीक हो जाएगा। उनको कब से प्रॉब्लम है? उनको 35 साल से प्रॉब्लम है और कह रहे हैं मैं तो झेल रहा हूँ। लेकिन परेशान है। परेशान तो हूँ। आपको लगता है वो यहाँ आएंगे तो ठीक हो जाएंगे? बिल्कुल आपके हाथों। मैडम आप इतनी अच्छी हैं सर और और आपका ट्रीटमेंट इतना अच्छा है तो वो जरूर ठीक है। आपको लगता है इंडिया में हमने जो ये काम किया है इससे लोगों को फायदा होगा? बहुत फ़ायदा होगा, बहुत ज़्यादा। आप कई लोगों की, मैं समझता हूँ कई लोगों की लाइफ को आप नॉर्मल कर दोगे। जो वो अपनी ज़िंदगी से हताश हो चुके हैं ना, उसमें उनको जो है ना बैक टू नॉर्मल लाइफ ले आओगे आप। थैंक यू सो मच सर। मैं आपका धन्यवाद करता हूँ। थैंक यू, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।